अस्सलाम वालेकुम, आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। तो आज हम बना रहे हैं अचारी आलू। तो आप इसको मेरे साथ ट्राई करें और बहुत मज़े के होते हैं और रेसिपी बहुत इजी है, 10 मिनट में और ये आलू तैयार हो जाते हैं। लेट्स स्टार्ट। इसके बाद बस इतना सा ऑयल। ये ऑयल को गर्म होने देना। गर्म नहीं होने देना। आलू डाल दिया इसमें सारे। आलू जैसे धोए थे बस वैसे डाल दिया, इसमें कुछ भी नहीं करना था। जवाब तो दो। नहीं जवाब तो देना है कि नहीं देना। अब आलू को इसमें भुनना है थोड़ी देर, है ना? मतलब वो ऑयल लग जाए। आलू को ऑयल लग जाए। उसके बाद नमक कितना? ठीक है। इन आलूओं का नाम क्या है वो तो बता दो। अचारी आलू। मम्मा ये हल्दी डालिए 1 चम्मच। अब उसके बाद 1 चम्मच लाल मिर्च और आलू का आवाज़ मार रहा है। कलवंजी भी डालनी है इसमें। ये नमक मिर्चे हल्दी डाल के सारा इसको इस तरह से थोड़ी देर भून लिया। अब उसके बाद इसमें सिर्फ 3 चीज़ें और ऐड होंगी। अब इतनी सी इसमें कलवंजी डालनी है बस। अब नेक्स्ट मेथरे दिखा दो कैसे होता है ऐसे। ओके एंड थर्ड और लास्ट है ना ये सौंफ डलेगी। अब 10 मिनट हो चुके हैं। अब 10 मिनट बाद इसको हमने दीदार करना है। वाह, पानी तो मामा अभी सूखा बिल्कुल भी नहीं है। कैसे रहना है? ऑयल है। चेक किए बन गए कि आलू कच्चे हैं? अब क्या करना है इसमें? अब इसकी थोड़ी सी डेकोरेशन करनी है, इसको तैयार करना है, मेकअप करना है। और मेकअप इसका होता है सबस मिर्चों से। ग्रेट। वो अब जिसका जितना दिल करता है वो उतनी डाल ले, नहीं भी डालनी तो मर्जी है ना? कंपलसरी तो नहीं है ना? आग बंद कर दिया आपने? बस रेडी। अब हम इसको खा सकते हैं। और ये अचारी आलू तैयार।